दोस्तों ये टीवी वाले तो बस इतने से गड्ढे को पार करके अपने आप को ज्यादा स्मार्ट समझ रहे थे और बोल रहे थे कि थार तो अभी बच्चा है, अगर यहाँ पर थार होती तो फंस जाती। तो चलिए दोस्तों, आज हम थार वर्सेस ATV में ऑफ रोडिंग टेस्ट कराते हैं, लेकिन उसे देखने से पहले ATV वाले वीडियो को लाइक करके कमेंट में लाल दिल भेजें और थार लवर्स वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में काला दिल भेजें। पहले ATV की बारी। पुलिसिया आऊंगा आधी रात में, अखबारों की हेडलाइन में अब महिंद्रा थार की साथ में। दिन में तो मन ढूंढ पुलिसिया आऊंगा आधी रात में। दोस्तों किसने अच्छी ऑफ रोडिंग की कमेंट